Farewell. Okay, so the chapter is cell and we are on the eukaryotic cell, right? We have started with the discussion of the cell membrane. The cell membrane structure we were describing, that is, it was given, the structure was given by the Singer and Nicholson. The two people, those who have given us the study of this cell structure, the cell membrane's structure. Cell membrane's structure was properly described in the form of a model, which is called as a fluid mosaic model. Now, why this is called as a fluid mosaic model? This is through this model only they have described as a complete structure. Structure humne kal draw kar liya tha sara, theek hai? We have drawn the upper layers, that is of the integral proteins jo humare paas thi, that is also having the sugars or the carbohydrates. Secondly, there were the two layers of the lipid molecules. Lipid heads kya hote hain? They are hydrophobic or hydrophilic? Hydrophilic heads, theek hai? And hydrophobic tails. Tails andar wali side pe, philic heads bahar wali side pe. Then upar aur niche jo dark bands the, wo kiski wajah se the? Proteins ki wajah se. That is from the outer side if it is, then it is external proteins, and towards the inner side it is the internal proteins. So ye sara structure humne kal padha, aur saath mein hamare paas internal proteins bhi aati hain. Internal proteins mein bhi hamare paas aata hai concept. That is, they also have the deposition of the cholesterol molecules in between. Okay, so that all gave us this model. That is all the model which is describing the structure of the cell membrane. ये पूरा का पूरा जो स्ट्रक्चर है वो इस मॉडल के थ्रू समझाया गया था. पर इसको फ्लूइड और मोजैक क्यों बोला जा रहा है? मॉडल तो समझ आ गया, वर्ड है, लेकिन फ्लूइड इज बिकॉज ऑफ द थिंग्स दैट विच आर फ्लोइंग थ्रू इट. ठीक है, बिकॉज ऑफ इट्स फ्लूइडी नेचर, दैट इज इट हैज द नेचर विच इज फ्लूइडी, मीन्स वी कैन ऑल्सो कॉल इट एज अ क्वासी नेचर, बिकॉज ऑफ इट्स क्वासी नेचर. क्वासी नेचर क्या होता है? You can say this is the term which is used for the quartz. Se jaise ye term liya gaya hai, quartz is something which can flow, right? So quasi nature, q u a s i, this is a quasi nature. Yahan fluidy nature ki wajah se yahan pe isko term mila hai, fluid, because it is only the material. Cell membrane is nothing like a properly solidified, theek hai? Hum isko full solidified bhi nahi keh sakte, puri tarah se isko liquid bhi nahi keh sakte. Kya isko liquid layer bologe? नहीं. गैशियस लेयर है? नहीं. सॉलिड लेयर है? नो, इट इज अ सेमी सॉलिड काइंड ऑफ. तो इसको हाफ सॉलिड, सेमी सॉलिड, इस तरह से इसका नाम डिपिक्ट किया जाता है. सो दिस इज द क्वासी, राइट? वी यूजली यूज दिस टर्म ओनली, फ्लूइडी नेचर वगैरह ये टर्म्स नहीं हम यूज करते, हम सिर्फ ये टर्म यूज करते हैं, दैट इज इट इज कॉल्ड एज अ क्वासी नेचर. बिकॉज ऑफ दिस नेचर इट इज कॉल्ड एज अ फ्लूइड. नाउ व्हाई मोजैक? मोजैक क्यों? Because the fluid is not continuous. आप लोगों ने कल बनाया, जहां आपने ये lipids बनाए, ये lipid molecules हैं, let's say, बीच में ही ये tunnel proteins है ना, patches आ रहे हैं ना lipids के, lipid molecules के ये patches आ रहे हैं, ये वाले lipid molecules की ये tails हैं, ये patches हैं. फिर से उसके बाद this is continuing with the lipid molecule. Again somewhere in the far it will have the another tunnel protein. So this is, it is showing the mosaic-y appearance. Mosaic means irregular patches are found in between. ठीक है, and what are these patches because of? These are because of the proteins which act as a tunnel proteins. ठीक है, समझ आ गया? Got it? So mosaic means irregular patches or irregular patterns. Got it? Done? Right? So this was the structure. Structure हमने कल draw कर लिया है, और ये थोड़ा सा रह गया था आपका, plus along with the function. Now function में हमने कल बोला था that what are the various functions of this cell membrane. Function number one, that is it provides the shape to the cell. Whatsoever the arrangement of the membrane is, in whatsoever the nature it is, it always provides the shape. It is responsible for providing the shape to the cell. Got it? Number two, this also acts as a protective layer around the whole cell mass, jitne cellular composition hai. So this also provides protection. That is also one of the functions, right? And the major function that it is playing is in the transportation of the materials, because this is having the selectively permeable nature. Ye kal humne ek cheez padhi thi ki iski nature ki wajah se, because it could not allow all the materials to pass in,
ठीक है, सारे मटेरियल अंदर तो पास नहीं हो सकते, तो ये क्या करेगा, इट अलाउज ओनली द सिलेक्टेड मटेरियल्स, सो इट हेल्प्स इन द ट्रांसपोर्टेशन. वो तो चलो ये जो भी मटेरियल्स को अलाउ करता है या नहीं करता है वो सिलेक्टिव नेचर है उसकी. परमेबिलिटी क्या होती है, आई यूज द टर्म सिलेक्टिवली परमिएबल. वट इज परमिएबल, परमेबिलिटी इज दैट इज पोरस, ठीक है, बट इट इज सिलेक्टिवली पोरस, मीन्स इट इज अलाउइंग द मटेरियल्स टू पास इन एंड आउट ऑफ दैट मेम्ब्रेन. ठीक है, सम ऑफ दीज आर द मेम्ब्रेन्स कैन बी इनपर्मिएबल, सम मेम्ब्रेन्स आर फुली परमिएबल, बट दिस इज सिलेक्टिवली परमिएबल, अ कैटेगरी ऑफ सेमी परमिएबल नेचर. बट तो उसकी वजह से जो भी मटेरियल्स को ट्रांसपोर्ट करना है पर कर तो रहा है, ठीक है, वो सिलेक्टिवली कौन कौन से मटेरियल्स ट्रांसपोर्ट करता है हम ये नहीं देख रहे, बट हम ये देख रहे हैं कि इट इज हेल्पिंग इन द ट्रांसपोर्टेशन. ठीक है, दैट इज वन फैक्टर कि सिलेक्टिव मटेरियल्स को ही करेंगे. ठीक है, हाउ दिस ट्रांसपोर्टेशन इज टेकिंग प्लेस फर्दर, व्हाट आर द वेरियस मेथड्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन, एक्चुअली दिस इज अ फुल फ्लेज टॉपिक गिवन इन द ट्रांसपोर्टेशन चैप्टर. ठीक है, दैट इज इन टर्म टू, बट आई गेस दिस हैज बीन डिलीटेड फ्रॉम योर सिलेबस, ट्रांसपोर्टेशन इन प्लांट्स. ओके, बट यू विल बी रीडिंग दिस टॉपिक फ्रॉम दैट चैप्टर अगेन, राइट, ट्रांसपोर्टेशन इन प्लांट्स, फोर्थ यूनिट में से ये चैप्टर है ट्रांसपोर्टेशन इन प्लांट्स. वहां में इंट्रोडक्टरी पोर्शन में ही आपको ये सारी हेडिंग्स एंड सब हेडिंग्स जो मैं बोलने वाली हूँ ये सब मिल जाएंगे. ठीक है, टू मेक योर आंसर अ गुड आंसर यू विल बी लर्निंग इट फ्रॉम देयर. ठीक है, बट हेयर इट इज ओनली द नेम्स हैव बीन मेंशन, हेयर ओनली इन द फॉर्म ऑफ द स्मॉल स्मॉल यू कैन से लाइन्स, ओनली वन सेंटेंस, वन वर्ड लाइन, वन सिंगल लाइन, इस तरह से दिया हुआ है एक्सप्लेनेशन. ठीक है, सो ट्रांसपोर्टेशन जो होती है उसके तरीके हैं, डिफरेंट मेथड्स हैं. What are the various methods of conduction through the cell membrane or the transportation through the cell membrane? Don't open the books in the class. Anji, now is the methods of transportation. Transportation first method is when it does not require any special energy or when it requires the energy, right? Any special energy is not required for some very basic type of the components. जो बेसिक कॉम्पोनेंट्स है, स्मॉल इन साइज है, जो इसकी पोरोसिटी से यानी सेल मेम्ब्रेन की पोरोसिटी से मतलब उसके पोर साइज से छोटे होंगे, दे विल बी इजीली पासिंग इन एंड आउट, है ना, सो दे डू नॉट रिक्वायर एनी पर्टिकुलर काइंड ऑफ द एनर्जी, एनी स्पेशल एनर्जी. व्हेन सच अ कंडक्शन इज टेकिंग प्लेस वी कॉल इट एज पैसिव ट्रांसपोर्टेशन, द प्रोसेस ऑफ दैट काइंड ऑफ द ट्रांसपोर्टेशन इज कॉल्ड एज passive transportation. Write it. Anji, so this is for those molecules which are conducted without the use of energy. Extra energy is not at all required. Right? Second is active transport. In contrast to this, there is active transport. Active transport involves energy. This involves energy. This is in the presence of energy. Why in the presence of energy? Because this is a special, you can say, and the most wanted type of the molecules are to be conducted through this. The most wanted, very important ones are to be conducted through the cell membrane. So they require certain energy. They have the special method of the transportational conductions. For example, there is a sodium-potassium exchange pump. ठीक है, हम इस तरह से लिखते हैं इसको, दिस इज अ स्लैश इन बिटवीन, सोडियम आयन एन ए पॉजिटिव के पॉजिटिव, सोडियम पोटेशियम एक्सचेंज पंप इसको बोलते हैं. ठीक है, व्हाट इट इज सोडियम पोटेशियम एक्सचेंज पंप, यू विल स्टडी इन डिटेल्स इन द चैप्टर ऑफ लोकोमोशन एंड मूवमेंट. ठीक है, वहां पे आपको प्रॉपरली वहां पे समझाया जाएगा हाउ द कंडक्शन ऑफ द इम्पल्स इज टेकिंग प्लेस थ्रू द होल एक्सोनल मेम्ब्रेन, किस तरह से जाती है. ठीक है, कैसे ये सिग्नलाइज करती है आगे, एक्शन पोटेंशियल्स किस तरह पहुंच जाती है, रेस्टिंग पोटेंशियल्स किस तरह पहुंच जाती है, सो ऑल दीज यू विल बी स्टडिंग इन द न्यूरल चैप्टर, केमिकल कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन या नर्वस कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन में आएगा. सो दैट इज द सोडियम पोटेशियम एक्सचेंज पंप. बस आपको इतना समझाती हूँ कि अक्रॉस द मेम्ब्रेन ये एक पंप है जिसमें पर्टिकुलरली स्पेशली सोडियम के तीन मॉलिक्यूल्स पोटेशियम के दो मॉलिक्यूल्स के साथ एक्सचेंज होते हैं. मतलब कहने का क्या है, अक्रॉस अ मेम्ब्रेन इफ वन इज गोइंग इन एंड अदर विल बी एग्जिटिंग आउट.
ठीक है, एक्सचेंज हो रहा है। एक्सचेंज का मतलब क्या होता है, अगर सेल ने तीन मॉलिक्यूल सोडियम के लिए हैं, तीन आयंस लिए हैं, तो दो पोटेशियम आयंस रिलीज करेगा। पहले ये नेट चार्ज पॉजिटिव बाहर ज्यादा है, जब ये अंदर आ जाएंगे तो नेट पॉजिटिव चार्ज अंदर ज्यादा हो जाए। क्लियर? सो दैट इज अ रिक्वायरमेंट, दैट इज एक्चुअली द रिक्वायरमेंट, हाउ इट इज रिक्वायर्ड, व्हाई इट इज रिक्वायर्ड, दैट इज जनरेटिंग दोज पोटेंशियल्स अक्रॉस द एक्सोनल मेम्ब्रेन, वो सब चीजें आप पढ़ेंगे आगे। ठीक है, बट फिलहाल के लिए दिस इज वन टाइप ऑफ ट्रांसपोर्टेशन इन विच देयर इज एक्सचेंज ऑफ द सोडियम एंड पोटेशियम आयंस अक्रॉस द सेल मेम्ब्रेन विच रिक्वायर्स स्पेशल एनर्जी। Got it? Done? Right? Now coming to the next is the third method, that is called as diffusion. Diffusion. Diffusion of the molecules, you know. What is diffusion? What is diffusion? It's a simple process studied in the lower classes. Yes, the molecules, they make a move from their higher concentration towards the lower concentration. And they do not bother with the membrane present in between. Okay, so that is kind of the diffusion, that is called as a diffusion. But there is also one another diffusion, which is called as the facilitated diffusion. That is the fourth method. Facilitated. Facilitated का मतलब क्या हो गया? Means it has been made easier, है ना? Facilitated means कोई और आसान कर रहा है किसी काम को. Diffusion process को और आसान कर दिया गया. That is by the facilitated diffusion. Now, yesterday I talked about this, जब मैंने कहा था कि कुछ एक मॉलिक्यूल्स को स्पेशल ट्रीटमेंट मिलता है जो बाहर से मेम्ब्रेन के बाहर से पकड़े जाएंगे, कैरियर मॉलिक्यूल से पकड़ा और अंदर की तरफ लाके छोड़ दिए, है ना? स्पेशल मॉलिक्यूल्स आर बीइंग इन्वॉल्व, सो दे आर मेकिंग इट अ, यू कैन से एन इजीयर मेथड, में इजी प्रोसेस बना रहे। हाउ इट इजी इट इज, अगर बाहर ज्यादा है तो दे विल, कैरियर मॉलिक्यूल्स विल बी जस्ट कैचिंग अप द एक्स्ट्रा मॉलिक्यूल्स and they are putting it towards the downside, है ना? Easy. So that is facilitated diffusion. How it works? Facilitated diffusion, जैसे ये membrane है, ठीक है? This is the outside of the cell, this is the inside of the cell. Membrane, पूरा thick membrane है ना? Double membrane, वो जो bilayer lipid का और proteins का सारा structure है, इतना thickness में, ठीक है? अब इसमें क्या है? There are special carrier molecules like this. This is a, let's say, स्पेशली अरेंज करियर मॉलिक्यूल, इट्स नॉट अ स्टोमेटा, स्टोमेटा मत समझ लेना इसको, ठीक है? सो दिस इज व्हाट, दिस इज अ करियर मॉलिक्यूल, करियर मॉलिक्यूल है। ये क्या करेंगे, जैसे यहाँ पे पार्टिकल्स ज्यादा है, ठीक है, कोई भी सॉल्यूट है उसको उठाना है इधर से, नेक्स्ट से ये मॉलिक्यूल ज्यादा है, अंदर कम है, दो हैं इधर पांच हैं, ठीक है? व्हाट दे विल डू इज, दिस इज अ करियर मॉलिक्यूल, दे विल ओपन ऑन दिस साइड first, the molecule enters in this hole, ठीक है, this loop, जब ये open हो जाएंगे तो कैसा नजर आएगा, this is something like ऐसे, ये open हो गए, ठीक है, the molecule enters in, molecule यहाँ पे आ गया, इसके अंदर, now it closes from the back side, क्योंकि वापस फिर से back flow कर जाएगा नहीं तो, है ना, एक molecule कम पड़ा है तो वहां से भी तो कम हो रहा है ना, तो जिधर से diffusion क्या होता है, high to low जाना हमेशा, है ना? तो यहाँ पे क्या किया इसने, अब वापस ये मॉलिक्यूल इस तरफ से बंद हो गया, दिस इज, इट हैज बीन क्लोज्ड फ्रॉम द साइड फ्रॉम वेयर इट हैज टेकन द मॉलिक्यूल एंड नाउ विल ओपन ऑन द अदर साइड, इस तरफ ये ऐसा ओपन हो गया, समझ गए? हुआ क्या, ये करियर मॉलिक्यूल था, इसने इधर से पकड़ा मॉलिक्यूल, अंदर आ गया, यहां पे बंद हो गया, इधर से खुल गया मॉलिक्यूल अंदर। Got it. So, ये वाला मॉलिक्यूल जो बीच में है, this will be then passed into, अंदर आ जाए, inside the cell. So, that is facilitating the process of the diffusion. Facilitating with the means of special thing. Like, अगर आपको सुबह स्कूल आना है तो यू आर मेकिंग द योर व्हीकल रेडी फॉर यू, यू आर क्लीनिंग इट एंड समथिंग समथिंग जो भी है, फिर उसको घर से बाहर निकालते हैं, यू स्टार्ट इट एंड यू कम इट बाय ड्राइविंग. What if the driver is already there at your gate? You just come, sit and come here in the school. That's it. How easy? है ना? So that is a gate के ऊपर already ये drivers पड़े हैं, जो बाहर से उठाते हैं, अंदर डाली जा रहे हैं. No further process is required. मतलब और कुछ नहीं चाहिए. Molecules की movement specially अपने आप में भी नहीं देखने की जरूरत है. Concentration gradient, that is all work is done by these special molecules called as a carrier molecules. Got it?
So that is the facilitated diffusion. The last one is the fifth method, that is again familiar to you people, and that is osmosis. What is this osmosis? From the higher concentration to the lower concentration across a semi-permeable membrane. In दोनों में difference ही है, यहाँ पे membrane नहीं चाहिए है, यहाँ पे membrane चाहिए, ठीक है? When the materials are passing across the semi-permeable membrane, that is your cell membrane, ठीक है? The materials are passing across the semi-permeable membrane from the higher concentration to the lower concentration, we call it as the process as the osmosis. As a result of the osmosis, there is a pressure which is built in, that which could not allow. अब जैसे suppose करो एक cell है, जब भी transportation हो रहा है हमारे पास, there is a chain of cells, ठीक है? They are arranged like this, right? The material from outside has passed into it. Initially, this was showing low concentration, this was showing high concentration. Now, when the material passes in, अब ये high concentration हो गया, ये low concentration हो गया. अब बाय रूल क्या है, जाता ही आगे, सिर्फ आगे की तरफ मॉलिक्यूल्स जो हैं आगे वाली लो कंसंट्रेशंस में भेजते जाएंगे, कंडक्शन आगे आगे होती जाएगी. लेकिन अगर हम सिर्फ इस सेल को देखें तो दिस इज हैविंग हाई कंसंट्रेशन ऑफ द मॉलिक्यूल्स बट लो ऑन बोथ द साइड्स, देन व्हाई ओनली इट इज पासिंग ऑन टू द फॉरवर्ड साइड? इट इज बिकॉज ऑफ अ स्पेशल पोटेंशियल और अ प्रेशर विच इज जनरेटेड बाय दिस सेल. इट इज कॉल्ड एज अ osmotic potential. What makes the molecules to be held here only? यहीं पे रहेंगे, आगे ही जाएंगे, पीछे क्यों नहीं जाएंगे? क्योंकि हमेशा जब भी movements होनी है living organisms में या plants में specially, तो याद रखना it is always from the source to sink. It is never in a backward direction. It is from source to sink. ठीक है, सोर्स से सिंक में जाएगी हमेशा. सोर्स पहले क्या था, आउटसाइड, उसके लिए सिंक क्या था, ये वाला सेल. अब जब ये सिंक था तो ये सोर्स बना किसके लिए, अपने ही सोर्स के लिए थोड़ी बन जाएगा, अगले किसी सिंक के लिए बनी. समझे बात क्या, नहीं समझे? गॉट इट? हाँ जी, एनीवन हैविंग एनी कंफ्यूजन सिटिंग ऑनलाइन? एनीबडी? यस, ऑल क्लियर? सो लोकेशन वी हैव ऑलरेडी स्टडीड. हर एक जो आपने सेल ऑर्गेनाइज पढ़नी है बेटा, उसके लिए आपने तीन चीजें जरूर पढ़नी है, इट्स स्ट्रक्चर, फंक्शन एंड लोकेशन. ओके, थ्री थिंग्स यू विल बी स्टडिंग, स्ट्रक्चर, फंक्शन एंड लोकेशन. सो व्हाट इज द लोकेशन ऑफ द सेल मेम्ब्रेन? एज एन आउटर कवरिंग इन द एनिमल सेल एंड सेकेंड आउटर कवरिंग फ्रॉम द आउटर मोस्ट इन द प्लांट सेल. क्योंकि उसके बाहर क्या होता है, सेल वॉल. सो दैट इज द सेकेंड structure that is we have to study here. Any confusion in this? All methods are clear. For the more details you can read it from the chapter transportation, because here in this chapter you are only given one sentence for all these, but all of these have been covered in your book. Okay, and the details are there in the transportation in plants chapter, right? So coming to the second part of the cell, that is the cell wall. Cell wall that is only and only found as the outer covering in the plant cell. So this is only found in the plant cells, not in the animal cells, as an outermost covering. What is the nature of the cell wall? Is it selectively permeable like the cell membrane? No, this is fully permeable. It does not allow any barrier to any kind of the molecules, because नेक्स्ट टू द सेल वॉल देयर इज सेल मेम्ब्रेन. कुछ एक मटेरियल्स ऐसे होते हैं जो सेल मेम्ब्रेन उसको पास नहीं करेगी अंदर आने के लिए. जैसे सपोजिंग ये सेल्स है हमारे पास, ठीक है, ये क्या है बाहर, सेल वॉल है, ये क्या है, सेल मेम्ब्रेन, ऐसे ही है ना, ठीक है. हमारे अंदर जो सेल्स हैं, जो भी सेल्स हैं, उनके अंदर कंडक्शन में लेट्स से जाइलम और फ्लोएम के पास कुछ मटीरियल्स चाहिए हैं, but cell membrane is not allowing it. How the materials will be passing in? Because cell wall is permeable, it allows all the materials. ठीक है, ये भी transportation से ही आता है वैसे concept. तो ये cell wall सब कुछ materials को allow कर देती है to pass in.
बट द मेम्ब्रेन डज नॉट अलाउ, मेम्ब्रेन आगे नहीं भेजे, उसे रोक लिया वहीं पे, तो क्या होगा, दिस विल बी पासिंग फ्रॉम दिस स्पेस इन बिटवीन द सेल मेम्ब्रेन एंड द सेल वॉल. Such materials are conducted through this space and then finally they will be passing on to the xylem and the phloem, wheresoever its requirement is. The materials which are banded via the cell membrane, they will be passed on if required by the plant, not the harmful ones. Okay, if they are required by the plant, they will be all making their passage through the gap between the cell wall and the cell membrane. Got it? Done. Okay. Okay. So coming to the structure of the cell wall, we all know that the cell wall is made up of cellulose as the one basic component, which is found in all the cell walls, right? Cell walls में अगर होगा, तो अलग-अलग plants में हो सकता है उनकी बाकी composition जो है अलग हो. जैसे मेरे ख्याल से आप लोगों ने पढ़ा भी है, algae में पढ़ाया था आपको, different compositions of the cell wall components. तीन फैमिलीज आपको तीन क्लासेस उसके आगे कराई हैं, हाँ, क्लोरोफाइसी, फियोफाइसी एंड रोडोफाइसी. ठीक है, उसमें हमने किए कंपोनेंट्स अलग अलग है. ठीक है, किसी में पेक्टिन है, किसी में एल्जिन है, किसी में सेलुलोज के साथ जो भी, बट सेलुलोज जो है वो कंसिस्टेंट था सब में, है ना, थ्रू आउट द प्लांट किंगडम, थ्रू आउट ऑल द प्लांट्स, बिकॉज दिस इज ओनली फाउंड इन द प्लांट्स, है ना. तो हर प्लांट के, हर सेल के अंदर सेल वॉल का बेसिक कॉम्पोनेंट जो है दैट इज सेलुलोज. Along with it, this is cellulose. Along with it, it will be also having some extra components like hemicellulose, pectin, elagen, etc. Coming to the next is its structure further. Ek to structure point yehi ho gaya ki it is made up of the cellulose. It has a basic composition of the cellulose. Secondly, it can be accompanied by the hemicellulose, pectins, elagens, etc. Thirdly, the structure, you can say arrangement, structural arrangement. The cell wall has one cementing membrane, which is called as the middle lamella. This is the middle lamella, that which acts as the सीमेंटिंग मेम्ब्रेन बिटवीन द टू ऑफ द सेल्स, दो सेल्स को जोड़ने वाली सीमेंटिंग लेयर, दैट इज द मिडल लैमेला. राइट डाउन, लेबलिंग थोड़ा दूर करना है इसका, क्योंकि और लेयर्स बनेंगी दोनों तरफ. सो दिस इज मिडल लैमेला विच एक्ट्स एज अ सीमेंटिंग मेम्ब्रेन, सीमेंटिंग स्ट्रक्चर और सीमेंटिंग मेम्ब्रेन. सीमेंटिंग का मतलब ही समझ आ गया आपको कि दो सेल्स को जोड़ने वाला. ठीक है, जैसे एक प्लांट सेल ये है, दूसरा उसके साथ यहाँ पड़ा है, तो ये क्या है, ये दोनों को जोड़ने वाला क्या था, मिडल लैमेला यहाँ पे प्रेजेंट. क्लियर, दैट इज इन बिटवीन द टू ऑफ द सेल्स. डन. नेक्स्ट इज ऑन द टू साइड्स, दैट इज टूवर्ड्स द टू सेल्स, दिस इज the first layer which is found in all the structures, all the cell membrane. Yahan tak ka jo structure hai, it is found in all. These are because of the laterally arranged components next to the middle lamella. There are laterally arranged components which makes the first layers around the middle lamella called as the primary layers. This is only single layered primary layer है. Primary bio में लिखते हैं तो one notch. ठीक है, you can also write primary PRIMARY, spelling भी लिख सकते हैं, otherwise you can also show it like this. So this is the first layer. Till this structure is found in all the plants. ये common structure है सब plants का यहां तक. अब vary करता है आगे का structure, जहां आती है thicknesses. लीव्स अगर आप देखें, अगर आप व्यू करें सारे लीव्स को जो प्लांट्स लगे हैं, इन प्लांट्स के लीव्स कितने थिन हैं सबके, है ना. आपके घर पे भी मैक्सिमम प्लांट्स जो लगे होंगे वो थिन लीव्स वाले होंगे मैक्सिमम, बिकॉज दे ऑल आर हैविंग दिस पर्टिकुलर स्ट्रक्चर, तो पक्का से उनके अंदर है. ठीक है, सेल वॉल का. पर जो थिक लीव्स वाले होते हैं, जैसे कैलोट्रोपिस का होता है आपका प्लांट, देखा है, या किसी का भी जिनके थिक लीव्स होते हैं,
उनमें एक्स्ट्रा केमिकल्स डिपॉजिटेड होते हैं, वो एक्स्ट्रा केमिकल्स डिपोजिशन जो होंगी दे विल बी मेकिंग अप द नेक्स्ट लेयर्स दैट आर द सेकेंडरी लेयर्स डिपेंडिंग अपॉन बेस्ड अपॉन कितने की डिपोजिशन है उतनी सेकेंडरी लेयर्स यहाँ पे तैयार होती जाएंगी, बट मैक्सिमली टिल थ्री, तीन ज्यादा से ज्यादा सेकेंडरी लेयर्स होती हैं। जैसे अगर लिग्निन डिपॉजिटेड है तो वो लिग्निन कहाँ पे है, इनके अंदर डिपॉजिट है, ये लिग्निन इनके अंदर या सुबैरन है या फ्यूटेन है, तो ये ऐसे केमिकल्स की डिपोजिशन जो हो जाती है एक्स्ट्रा तो वो प्राइमरी लेयर के ऊपर होती है, फ्रेमिंग द सेकेंडरी लेयर्स। सेकेंडरी को हम नाम देते हैं एज S1, S2, S3, मैक्सिमम थ्री तक जाती हैं सेकेंडरी लेयर्स, फिर उसके बाद शुरू हो जाती हैं टर्शियरी लेयर्स, डिपेंडिंग अपॉन कितना ज्यादा थिक हो। ठीक है, जितना ज्यादा थिकनेस बढ़ता जाएगा उतनी ये डिपॉजिटेड लेयर्स जो हैं ये बढ़ती जाएंगी वेरिंगली फ्रॉम प्लांट टू प्लांट, बट द बेसिक स्ट्रक्चर कंसिस्ट ऑफ दीज टू पार्ट, प्राइमरी लेयर्स एंड द मिडल लैमेला। गॉट इट? राइट, सो दिस इज द स्ट्रक्चर that due to this deposition of the various chemicals there can be the other layers formed according to the deposition, according to the material deposited, whether it is too much or it is just minimum। theek hai, thoda bahut deposition hai to S1 banega, thoda aur zyada deposition ho gaya S2 ban jayega, aur ho gaya S3 ho jayega, theek hai, par maximum S3 tak jayega, fir T1 T2 T3 aise shuru ho jati hai tertiary layers। ठीक है, क्लियर? सो दिस इज द स्ट्रक्चर, कंपोजिशंस दे आर देयर इन योर बुक्स एंड दिस स्ट्रक्चर इज नॉट देयर इन द बुक बट यू कैन लर्न दिस, राइट? एज सच डिस्क्राइबिंग द मिडल लैमेला, प्राइमरी लेयर, सेकेंडरी लेयर्स, दे आर नॉट इन द एनसीईआरटी बट यू हैव टू डू दिस। S3 तक जाती है ना? नहीं, S4 एक्चुअली ये नेम्स दिए हैं जिन लोगों ने इनको आइडेंटिफाई किया है, स्टडी किया, तो मैक्सिमम टू मैक्सिमम इट इज S3 तक जाती हैं बस, दैट्स इट डिपोजिशन। उसके आगे वालों को फिर नाम दे दिया एज T1 T2 T3, ठीक है, एंड दैट इज ऑल्सो क्योंकि वो बहुत ज्यादा थिकनेस होता जा रहा है तो उनकी एक्स्ट्रा डिपोजिशन जो कॉमन टू ऑल होती हैं उसका एक नाम देते हैं, फिर कुछ सेकेंड कॉमन आ जाएगी उसको दूसरा नाम दे दिया, फिर थर्ड जो कि बिल्कुल ही अनकॉमन है, मतलब जो किसी में भी कॉमन नहीं हो रही, बहुत रेयरेस्ट ऑफ ऑल है, तो उनको थर्ड नाम दे दिया, ऐसा कुछ। ठीक है, सो दीज आर द लेयर्स व्हिच हैव बीन ऑलरेडी गिवन द नेम ऑफ, सो मैक्सिमली वी यूज द S3 तक एंड देन टर्शियरी। ठीक है, बट अगेन इट्स डिपेंड्स अपॉन यू पीपल हाउ यू आर ट्रीटिंग द फर्स्ट लेयर, सेकंड लेयर, थर्ड लेयर, फोर्थ लेयर, ऐसे भी नाम देते हैं लोग। ठीक है, बिकॉज यू आर ट्रीटिंग इट इन योर ओन वे, राइट, एंड द पीपल दोज हैव ऑलरेडी गिवन द स्ट्रक्चर दे आर ट्रीटिंग इट इन ओन वे, बट इट इज द स्ट्रक्चर दैट व्हिच हैज बीन ऑलरेडी प्रोवाइडेड एंड इट कंसिस्ट ऑफ द मिडल लैमेला एंड प्राइमरी एज अ कॉमन स्ट्रक्चर फॉर ऑल द सेगमेंट, रेस्ट इज वेरिंग। ठीक है, सेकेंडरी टर्शियरी वेरिएबल, क्लियर? ठीक है, सो व्हाट इज द फंक्शन नाउ? फंक्शन में मैंने अभी आपको बताई दिया सेम फंक्शंस एज दैट फॉर द सेल मेम्ब्रेन, बट इतना सिर्फ कि ये सेमी परमिएबल नहीं है, सिलेक्टिवली परमिएबल नहीं है। दिस ऑल्सो प्रोवाइड्स अ शेप, ज्योमेट्रिकल शेप्स होती है ना सेल्स की प्लांट्स में, तो दिस ऑल्सो प्रोवाइड्स अ शेप। सेकेंडली This also helps in the protection, क्योंकि ये protection दे रहा है, protection in the sense of what? Protection in the sense of what? That is covering the inner cell components, cellular apparatus को पूरे को protection देता है। Thirdly, this also helps in the transportation across the membrane, है ना? अभी मैंने बताया cell wall और membrane के gap में से भी materials pass in हो जाते हैं, ठीक है? So those are the functions of the cell wall. So these are the two outer coverings in your bacterial cells. You have studied about the three outer coverings, glycocalyx, cell wall and cell membrane. Here there are only two outer coverings, cell membrane and cell wall. Got it? The next is the various cell organelles, but now we don't have much time. We'll be considering only the cytoplasm as the third part, then I will be continuing with the organelles tomorrow. Cytoplasm is just a small little part of this, that is, it is a fluid. डिस्क्रिप्शन ज्यादा नहीं है इसका, इसलिए मैं शुरू करवा रही हूँ। साइटोप्लाज्म इज अ फ्लूइड ऑफ द सेल दैट इज कॉल्ड एज साइटो। साइटो मतलब क्या होता है? साइटो स्टैंड्स फॉर सेल, प्लाज्मा स्टैंड्स फॉर फ्लूइड। ठीक है, तो सेल्स फ्लूइड इज कॉल्ड एज साइटोप्लाज्म, राइट?
the cell's fluid is called as cytoplasm. This cytoplasm is the one in which all the cell organelles are immersed. है ना, उसी में पड़ी होती है ना, एम्बेडेड होती है उसी के अंदर अरेंज होती है. बट दिस ऑल्सो हेल्प्स इन कंडक्शन ऑफ द मटीरियल फ्रॉम वन सेल ऑर्गेनेल टू द अनदर. ये इसका फंक्शन है. फंक्शन क्या है? दैट इज इट हेल्प्स इन द कंडक्शन ऑफ मटीरियल्स ऑफ वन सेल ऑर्गेनेल टू अनदर. द सीओ आई हैव रिटन इज सेल ऑर्गेनेल. ओके, कंडक्शन ऑफ द मटीरियल्स ऑफ वन सेल ऑर्गेनेल टू अनदर. But how this fluid is actually conducting it, because it is itself moving. Okay, the cytoplasm that itself is moving, and because it is moving, the special movements of the cytoplasm are termed as cyclosis, or it is also called as cytoplasmic streaming. This is cytoplasmic streaming. The special movements shown by the cytoplasm. No particular structure as such, components आएंगे cytoskeleton last में, वो हम आपको कराएंगे. जो cytoplasm के components हैं apart from the cell membrane, apart from the cell organelles. ठीक है, that will be there, but that we will study in the last. Peroxisomes, oxisomes, ये सारी चीजें end में पढ़ेंगे. ठीक है, so यहाँ पे सिर्फ इतना ही. Cytoplasm is a cell fluid. Helps in the conduction through the movement called as cyclosis or cytoplasmic stream. Yes, anyone having any question? Your time is over. It's 45 now. Anybody having any question?